तो गाइस अभी भी यहाँ पे हल्की हल्की बारिश हो रही है और अभी भी मतलब जो है नदी इतनी तेज आ रही है, यहाँ पे इतनी ज़्यादा तेज नदी आ रही है यहाँ से जहाँ मर्जी से। टेस्ट सब जगह से सेम ही आना है। हम करा रहे हैं, भुट्टे बनवा रहे हैं अपने लिए और हम यहाँ पे रुके हुए हैं। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल देहरादून डायरीज। और आज की ट्रिप में मैं आपको ले जाने वाली हूँ रायपुर में सौड़ा सिलौड़ी में। अभी वहाँ पे रिसेंटली क्लाउड बस्ट हुआ था, पर अभी तो वहाँ पे सब कुछ ठीक है। तो आज हम उधर की साइड ही जाने वाले हैं क्योंकि वो हमारे घर से थोड़ा पास भी पड़ता है और वहाँ पे मतलब घूमने लायक भी बहुत अच्छी जगह है। इवन फ़ोटोज़ वगैरह के लिए भी बहुत अच्छा है वहाँ पे, और वहाँ का ग्रीनरी एनवायरनमेंट मुझे बहुत पसंद है। आज हम आपको ले चलते हैं रायपुर सौड़ा सिलौड़ी में। अभी मैं अपनी फ्रेंड के यहाँ जा रही हूँ और उसका घर इतना दूर है, लिटरली मुझे लगा नहीं था इतना दूर होगा, पर मेरी उम्मीद से परे है कि वो इतना दूर होगा। मुझे लगा नहीं था कभी, मतलब मुझे लगा नहीं था दूर, जब मैंने गूगल मैप के थ्रू देखा था। मेरी फ्रेंड मिल चुकी है मुझे और अभी हम जा रहे हैं घूमने और निकल चुके हैं और बारिश हो रही है यहाँ पे हल्की हल्की। ओह माय गॉड, अभी हो रही है बारिश और हम यहाँ पे रुके हुए हैं। अभी खड़ी है हमारी, बस वेट कर रहे हैं कि बारिश रुक जाए जैसे तैसे, जल्दी से मौसम क्लियर हो जाए, पूरा अच्छा हो जाए। फाइनली हम निकल चुके हैं। थोड़ी बारिश कम हुई है, की तो नहीं है बारिश अभी तक, कम हुई है बस थोड़ी। सो अभी हम आ रखे हैं रायपुर साइड। कौन सी साइड है ये? थानो रोड। थानो रोड आ रखे हैं हम, मैं और ब्यूटी। तो मेरी फ्रेंड का नाम ना लिटरली ब्यूटी है। सोच रहे हो तुम, मतलब वो वैसे भी सुंदर है, उसका नाम भी ब्यूटी है। मेरे नाम आगे गाय है ब्यूटी, ठोकना मत। ब्यूटी बिल्कुल नहीं, वो गलत फहमी। तो अभी देख सकते हैं यहाँ का मौसम इतना प्यारा हो रहा है ना गाइस, इतना प्यारा, पर गाय वगैरह बहुत है यहाँ पे। तो बारिश यहाँ पे रुक चुकी है, मौसम एकदम साफ हो चुका है और बड़ा मस्त मौसम हो रखा है, घूमने के लायक है, मज़ा आ रहा है बहुत। हम सोच रहे हैं स्टेडियम साइड जाए, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फूड वैन वगैरह है, तो वहीं पे कुछ बैठ के खाएंगे, एंजॉय करेंगे। यहाँ पे भुट्टे का स्टॉल टाइप लगा हुआ है। यहाँ पे है स्टेडियम, स्टेडियम में हम जा रहे हैं। ये लुक एट दिस। यहाँ का मौसम देखो गाइस, मतलब जो बेस्ट चीज़ है ना आज की ट्रिप के बारे में, वो मौसम है लिटरली। अभी हम करा रहे हैं, भुट्टे बनवा रहे हैं अपने लिए और देख सकते हैं आप यहाँ पे इस आंच में रख के जो है भुट्टे पकाते हैं, ये सेकते हैं उन्हें अच्छे से और फिर उसके बाद इसमें नींबू और नमक वगैरह लगाते हैं और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। उसके बाद लिटरली ऐसे ये सर्व करते हैं, देख सकते हैं आप भुट्टे। एंड 30 रुपीज़ का एक है, तो हमने 2 कराए हैं और कह रहे हैं कि मीठे वाले भुट्टे हैं ये। तो मीठे वाले भुट्टे बहुत अच्छे लगते हैं, मतलब बारिश के टाइम पे। अभी रुक जाओ, ये देख सकते हैं यहाँ पे अभी हमारा भुट्टा पक रहा है। लुक एट दिस, कितनी मेहनत लगती है। हाँ ये देखना, गर्मियों के मौसम में यहाँ पे आग सेक रही है और फोन को आगे रख रही है। अबे यार, मतलब देख रहे हो कितनी मेहनत लगती है धुएं के आगे। यहाँ पे आपको देख सकते हो, ब्यूटी वहाँ पे बच्चों से छेड़ ले रही है। कितनी मेहनत लगती है इसमें, देख सकते हो आप। गर्मी में अगर कभी गर्मी है, धूप है, तो उसमें गर्मी में भुट्टे बनाना। हो चुका है हमारा रेडी, देख सकते हैं आप। अब मैं पहले ब्यूटी टेस्ट करेगी। टेस्ट करो, गरम, इतना गरम हो रहा है ना ये। हाँ वैसे मैं फर्स्ट टाइम कर रही हूँ। यहाँ से
खाओगी यहाँ से? जहाँ मर्जी से, टेस्ट सब जगह से सेम ही आना है। मीठा हो रहा है, अब मैं टेस्ट करने वाली हूँ। यमी। लिटरली मीठा हो रहा है यार, ये बहुत ज़्यादा मीठा हो रहा है। आगे जा रहे हैं तो जो रायपुर का जो पुल टूटा था ना, वो हमें किसी ने बोला कि वो अब बन चुका है तो आप आगे जा सकते हो, तो इसलिए हम आगे जा रहे हैं। हल्की हल्की बारिश स्टार्ट हो चुकी है, तो बारिश में ही हम जा रहे हैं बस। तो गाइस अभी हम आ चुके हैं रायपुर में, और यहाँ पे था जहाँ पे बादल फटा था, क्लाउड बर्स्ट हुआ था। और मतलब अभी देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ की पूरी रोड टूट चुकी थी, इधर को कोई रोड टाइप की थी। तो यहाँ पे अभी कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। जो मतलब उथल पुथल मची थी क्लाउड बर्स्ट से, अब वो उसको ठीक कर रहे हैं, कंस्ट्रक्शन का काम यहाँ पे चल रहा है। और अभी भी जो है नदी का जो प्रेशर है, मतलब बहाव है, वाटर का जो प्रेशर है वो बहुत तेज है, बहुत तेज नदी आ रही है अभी भी, बहुत ज़्यादा तेज। गाइस अभी भी यहाँ पे हल्की हल्की बारिश हो रही है, और अभी भी मतलब जो है नदी इतनी तेज आ रही है, यहाँ पे इतनी ज़्यादा तेज नदी आ रही है। और अभी यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का वर्क भी चल रहा है बहुत ज़्यादा। तो गाइस लिटरली जो क्लाउड बर्स्ट हुआ है ना माल देवता ने, उसने मतलब बहुत लोगों की ज़िंदगी उथल पुथल कर दी है पूरी की पूरी। बहुत लोगों का घरों में मतलब घर टूट चुके हैं और वो बेघर हो चुके हैं, बहुत लोगों के घरों में पानी भर चुका है। तो मतलब उत्तराखंड में जो ये है कि अभी बहुत मतलब जो हुआ है देहरादून में क्लाउड बर्स्ट हुआ है, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा जो है उथल पुथल मच चुकी है। माल देवता में तो रिजॉर्ट्स के अंदर तक पानी आ चुका है पूरा का पूरा, और बहुत लोगों की जानें भी चली गई है इस वजह से। इधर से टूटा था, इधर से धंसा था ये पुल। अरे पुल इधर से जो है, इधर से ये टूटी थी सड़क वगैरह, जहाँ पे अभी कंस्ट्रक्शन का वर्क चल रहा है पूरा का पूरा, देख सकते हैं आप। और अभी यहाँ पे बहुत तेज मोटी बारिश हो रही है, इसलिए मुझे फ़ोन रखना पड़ेगा। अभी देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश हो गई है और कीचड़ कीचड़ हो चुका है। लुक एट दिस, बहुत तेज़ बारिश हो रही है गाइस, बहुत तेज़।